हेलो फ्रेंड, कैसे होता है आपको थंबनेल देख के पता चल गया वीडियो किस तरह बनने वाली। तो आज बात करने वाले कैसे ब्लॉगर के बारे में, जिसका नाम है गौरव जोन। ये ब्लॉगिंग के साथ साथ प्रैंक भी करते हैं। चलो फिर इसकी वीडियो देखते हैं, साथ में वीडियो स्टार्ट करते हैं। यो मेरे जिगर के चलो। ये गाड़ी के ऊपर कूद फाद चढ़ के आ रहा है, सिंपल भी था सकता, खामा का बंदर बनने की क्या जरूरत थी। क्या साहब से आप देख रहे हैं आपका अपना गौरव जोन। इसको हो क्या क्या कंगारू था, सीधा उछलते उछलते कैमरे में घुस रहा सीधा। तो मोस्ट अवेटेड ब्लॉग आज का होने वाला है भाई। इसके लिए मेरे को 3 दिन से रात को नींद नहीं आई कि कैसे करूंगा। क्या बोला तेरे को 3 दिन से नींद नहीं आई? प्रैंक की तैयारी कर रहा, कोई आइस की तैयारी नहीं कर रहा जो तेरे को 3 दिन से नींद नहीं आएगी। तो आज के ब्लॉग में मैं मम्मी के ऊपर करने वाला हूँ बहुत बड़ा प्रैंक ओली को लेके। बहुत बड़ा नहीं, बहुत बकवास प्रैंक करने वाला है। ऐसा ओली को हम पहनाएंगे शादी की ड्रेस और मम्मी के ऊपर करेंगे प्रैंक। मम्मी के साथ करेंगे प्रैंक। प्रैंक ही कर सकता हो, कुछ तेरे बस की है नहीं। और देखते हैं मम्मी का क्या रिएक्शन होता है। मम्मी को बोलूंगा मम्मी मैंने भाग के शादी कर ली ओली के साथ। तो चलते ओली को ड्रेस दिलाते हैं पहले। तेरे शादी किसने कर ली हो? तेरे साथ शादी प्रैंक करने के लिए कौन सी लड़की राजी होगी? गार्ड साहब पिटने की आवाज आए ना तो भग जाना। पिटाई की आवाज आए तो भग जाना। भगेगा वो जिसकी पिटाई हो रही। गार्ड साहब को भगेंगे खामा खाई। इनकी आज पिटाई होने वाली है यार। पहले ही भविष्यवाणी करते, फिर तो पक्का स्क्रिप्ट लिख रखी है प्रैंक की। जो इतने प्रैंक करनी है लेकिन अब फट रही है तो अपने दोस्त को बता, वो सील देगा। हाँ क्या हुआ? पानी पिलाना। घर पे जाते हैं ऐसा कौन पूछता हाँ क्या हुआ, घर वाला है या बाहर वाला है? ये क्या है? क्या बन के आया है? अरे पानी तो पिलाओ, प्यास लग रही है मेरे को पहले। ऐसे मौके पानी कौन पीता है? ऐसे मौके डर के मारे पानी निकलता है। पानी तो बाद में मिलेगा, पहले ये बता ये क्या है ये? ऐसे मौके पे नानी याद आती है और तेरे को पानी याद आ रही है। ये मम्मी वो मैंने शादी कर ली थी। इस वीडियो में साफ साफ पता चल रहा है कि एक कट मारा गया जो कि हाथ में पट्टा था कुत्ते का, वो हाथ से गायब है। इसकी मम्मी को विश्वास कैसे हो गया कि मेरे बेटे की शादी हो गई? और कर किसने ली? किससे पूछ के करी? अब वो कर ली, वो आज वैलेंटाइन डे था तो कर ली। तेरी वैलेंटाइन डे मैं निकालूं? नहीं। आज वैलेंटाइन डे था इसलिए शादी कर ली। उन्हें ऐसा ट्रीट डे पे कोई पेड़ नहीं लगाया और वैलेंटाइन डे पे शादी कर ली। वाह बेटे वाह। अरे बात तो सुनो। चुप करा डॉलर, चुप करा मम्मी को, चुप करा। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। जिस हिसाब से एंटी एक्टिंग करे यूट्यूब का कोई वो जरूर मिल जाएगा। डोलो चुप कराएगा जो कि एक कुत्ता पे तू जैसा गधा किस लिए पाल रखा है? अरे दिक्कत क्या हुआ? ओली चुप कराओ, मम्मी को चुप कराओ, चुप कराओ। इसकी तो कोई इज्जत ही नहीं, एक बार में तो कोई इसकी सुनता ही नहीं है। तो बहू आपके लो मिठाई मुंह में। मिठाई खानी नहीं, मिठाई खिलानी। और बहुत अच्छा काम करके मिठाई खिला रहा है। अब तो बोल दिया प्रैंक है। नहीं ऐसा कौन मारता है जो कि टच ही नहीं हो? ऐसा मारने कोई फायदा नहीं, ऐसा तो मारे मत। देखो मेरे हाथ में चोट लगी है कितनी जोर से, देखो रो उंगलियों के निशान छप गए हैं। और उंगली छपकी, इतना तो मारा है नहीं जितना कि उंगली छप जाए। और ये दोनों हाथ लाल पड़ गए हैं मेरे। उंगली लाल पड़ गई, उंगली से लाल खून नहीं निकला जितना तू दिखा रहा है। ये देख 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 यहाँ देख, नाखून के निशान देख। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। चलो बस आज के लिए इतना, ज्यादा बकचोदी कर लिया। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक और कमेंट जरूर करें, शेयर सब्सक्राइब करना भूले ना। धन्यवाद।